1800 रुपया या टोटो वाला। थोड़ा सा आगे चलेगा। हाँ कर। बाप रे बाप, अभी तो बहुत ज़्यादा लाउड है। मेरा वाला गाड़ी से ज़्यादा लाउड है ना। इनिशियल में बहुत लो हो गया। बाकी एक और बात नहीं दे अंकल, अभी अंकल गुस्सा हो जाएगा पीछे बैठे हुए। मतलब पूरा लो आरपीएम पे है ना। मेरा उतना लो नहीं है, करना पड़ेगा उसको। आप इनिशियली एक बार सुन लो। इसमें अगर सी बेल्ट लगा देंगे तब और हेवी आवाज। अच्छा ये फ्री फ्लो वाला हेलमेट पाइप है। एक यहाँ पे जाली रहता है ना, जिसको कैट कैन सब बोलता है, ये इसमें नहीं है। जाली रहेगा ना, वो यहाँ पे मोटा रहेगा और छोटे छोटे रिपीट टाइप में दिखेगा, जो मेरे गाड़ी में है। उसके कारण भी आवाज थोड़ा सा दबता है। बाकी ये वाला तो आप लोगों ने देखा भाई, क्या इसका साउंड आ रहा है। इसका आवाज सुनो आप लोग भाई। देखो ये आपका लो आरपीएम, और इतना लो आरपीएम आपको BS6 में नहीं मिलेगा। कुछ भी कर लो आप लोग, इससे और लो जा सकता है, लेकिन मैंने इतने में ही रखा है क्योंकि थोड़ा सा यूज टू होना होगा, उसके बाद और लो करेंगे। बाकी एग्जॉस्ट नोट सुनो। और भाई BS4 में जो पटाखा वगैरह भी फूटता है वो भी आप लोग आराम से फोड़ सकते हो, लेकिन BS6 में ऐसा पटाखा वगैरह फूटेगा नहीं। जो कंप्लीट एकदम लाइट साउंड है, उतना ज़्यादा आरपीएम हाई नहीं है, और कुछ वाइब्रेशंस वगैरह आपको नहीं दिख रहा होगा टेल पे, एंड एग्जॉस्ट नोट भी, और इनफैक्ट हैंडल वगैरह भी कुछ वाइब्रेशन नहीं। अब चलो इसका एग्जॉस्ट नोट थोड़ा सा लेते हैं। बाकी इसमें पटाखा वगैरह सब कुछ फूटेगा भाई, लेकिन अभी थोड़ा सा फ्यूल कम है इसलिए नहीं फोड़ेंगे। और आप लोगों ने पहली वाली वीडियोस वगैरह में भी सुना होगा कि इसमें पटाखा आराम से फूटता है। एक और बार करते हैं। इसका थोड़ा सा आरपीएम हाई रहता है, जिसके कारण उतना मीठा साउंड नहीं आता, लेकिन रेफ करने में बड़ा तगड़ा साउंड आता है। चलो भाई इसका काम हो गया। और आवाज़ तो काफ़ी भारी है भाई, मज़ा आएगा। सो भाई जैसा पिछले वीडियो में गए थे, एक कंपैरिजन वीडियो लेके आएंगे BS3, BS4, BS6 का। तो आज वाली वीडियो में आ गए हैं। वीडियो को एंड तक देखना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो भाई अभी आप लोग देख रहे होगे तीन नहीं, दो ही स्टैंडर्ड अभी फ्रेम में। एक BS3 है, BS4 है, एंड एक BS6 है। यहाँ पे इसका पिछले वाला वीडियो देखोगे, तीनों में सेम लॉन्ग पंजाब लगा हुआ है। तो एक बार तीनों का एग्जॉस्ट नोट आप लोग को दिखाते हैं भाई। मतलब एग्जॉस्ट क्या, इस वाले BS3 वाले का तब समझ जाओ बहुत ही लो आरपीएम रहेगा, एंड ये वाली बाइक बंद भी नहीं होगी। फिर इससे थोड़ा सा हाई आरपीएम इसका किया हुआ है। बाकी BS6 का तो आपको पता है सबसे ज़्यादा हाई आरपीएम रहता है भाई। और तीनों में लॉन्ग पंजाब लगा हुआ है, बड़े मुँह वाला, लॉन्ग फॉर्म वाला। तो अभी चेक करेंगे हम लोग तीनों में से बेटर साउंड अगर बोले तो सुनने के बाद ही समझ में आएगा, लेकिन अगर सच में बेटर साउंड की बात की जाए तो इसके मुकाबले कोई नहीं है। मैंने BS4 लिया है, लेकिन BS3 के मुकाबले कोई नहीं है भाई। बाकी तो अभी आप लोग को सुनाएंगे एग्जॉस्ट नोट, और आरपीएम भी लो, मतलब कि इनिशियल भी आप लोग को सुनाएंगे। आप लोग तब तक कमेंट सेक्शन में बताना आप लोग किसका साउंड लगेगा, और वीडियो को एंड तक देखना भाई। 1800 रुपया या टोटो वाला। थोड़ा सा आगे चलेगा। हाँ कर।
सो भाई देखो तीनों बाइक लग गई है और तीनों के करके स्टार्ट करते हैं। तो पहले BS3 वाली को स्टार्ट करते हैं भाई, और इसका साउंड आप लोग सुनना और बताना कमेंट सेक्शन में। देखो इसका इनिशियल कुछ इस टाइप का है, कंप्लीट लो एंड अरे भाई मेरे से क्यों नहीं हो रहा इसका। ये बहुत किक बहुत ही ढीला है भाई, किक बड़ा ढीला है। नहीं हो रहा है वाला स्टार्ट। फरहान इसको स्टार्ट कर देना। क्या हो गया? इसका एक बार एग्जॉस्ट ले लो। मेरे वाले को स्टार्ट करने, इसको रहने दो, ऑन रहने दो। इसका इनिशियल तब तक आप लोग सुनो भाई। और अभी मैं अपने वाली को स्टार्ट करवा रहा हूँ। इसका आवाज़ थोड़ा पतला हो गया, इसका आवाज़ थोड़ा पतला हो गया और ये पूरा भारी में आ रहा। अब वो वाला कर रहा, इसका भारी हो गया आवाज़, मतलब इसका आवाज़ पता नहीं चल रहा, उसका पता नहीं चल रहा, सबसे ज़्यादा आवाज़ उसका पता चल रहा है। सबसे ज़्यादा भाई इसका ही पता चल रहा है क्योंकि इसका RPM हाई है। बाकी अगर इसका थ्रॉटल लेते हैं इस वाली का तो इसका थोड़ा सा लाउड है, बाकी इस वाले का लेते हैं अपने वाले का। मेरा वाला उतना लाउड नहीं आ रहा जैसा आ रहा वो दोनों, ये दोनों का। इसका भाई जो ये थ्रॉटल लेने के बाद जिस टाइप से साउंड कर रहा है ना, मेरा लाउड नहीं आ रहा। क्यों? फिर से बेंड पाइप चेंज, इसका इंजन की वजह से। तुमने फोटो नहीं लिए? फोटो नहीं लिए, हम नहीं लिए ना। जल्दी तो खाली करो, बहुत भीड़ लग गया। हाँ उसका बंद कर दो भाई साहब। तीनों क्या लग रहा है भाई। और इसका आवाज़ बहुत ही ज़्यादा लाउड आ रहा है। मेरा आवाज़ ख़राब क्यों आ रहा है? फिर से स्टार्ट करना हमको नहीं हुआ, सेटिस्फाई नहीं हुआ। हाँ भाई हो गया उससे कंप्लीट। उसमें BS6 वाला है तो उसका साउंड आप लोग पहले सुने होंगे और उसका भी लाउड है, इसका भी लाउड है। पता नहीं इस पे लाउड नहीं आ रहा। फिर से सुनते भाई इसका क्या हो गया। अब टेंशन हो गया भैया अपनी बाइक को लेकर। देखो उसका सुनो जैसा, और इस वाले का भी आपको साउंड सुना देंगे। कुछ क्लिप्स है मेरे पास। अभी इसमें तो कम क्यों आ रहा है? इसका RPM और कम। RPM देख, ये तो इनिशियल पता ही नहीं चल रहा स्टार्ट है कि नहीं। क्या कुछ दिक्कत लग रहा है? सो भाई ये था हमारा आज का वीडियो, जो हमारा तीनों BS3, BS4, BS6 का लाइनअप में हम लोगों ने सेम एग्जॉस्ट लॉन्ग पंजाब आप लोगों को सुनाया। और BS3 वाली में जो बेंड पाइप था वो फ्री फ्लो लगा हुआ था। मेरे वाले में तो आपको पता सब कुछ स्टॉक था। और बाकी जो BS6 वाला था उसका ऑलरेडी RPM बढ़ा रहता तो साउंड एक्स्ट्रा लाउड होता ही है। तो चलो एनीवेज आप लोग कमेंट सेक्शन में बताओ आपको तीनों में से किसका आवाज़ ज़्यादा पसंद आया। तीनों को हम लोग साथ में जब ऑन किए थे तो ऑब्वियसली BS6 का आवाज़ ज़्यादा आ रहा था क्योंकि उसका RPM हाई है। एंड BS3 वाली का बेस बहुत तगड़ा आ रहा था। बाकी मेरी बाइक पूरी शांत हो गई थी। चलो वीडियो करते हैं हम लोग यहीं पे एंड। होपफुली आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। थैंक यू फॉर वॉचिंग, कीप सपोर्टिंग, राइड हार्ड, राइड सेफ, स्टे सेफ, एंजॉय। और हाँ भाई 100K करा दो, अब तो बहुत नज़दीक आ गए हम लोग। चलो।